माशाल्लाह ओपन पीकॉक है। ये बाहर की म्यूटेशन है, ना ही कि ये पाकिस्तान की म्यूटेशन है नहीं, ना ही किसी पाकिस्तान के जंगल में ये म्यूटेशन पाई जाती है। ये बाहर से, अमेरिका से, यूके से और इस तरह मुख्तलिफ ममालिकों से ये मंगवाए जाते हैं। बहुत खूबसूरत मोर है, ये देखें जी। लाइट करो ओपन। और इस तरह इंशाल्लाह हर रोज़ आपके लिए कोई ना कोई मैं वीडियो लेके आया करूँगा ताकि आपको दिखाऊँ।